तो भाई यार अभी रात को 12 बज रहा है और मेरे पैर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और बाहर से कुछ अजीब तरीक़ा से आवाज़ आ रही है। भाई आप लोगों को मैं सुनाता हूँ जैसे भूतों का कहर वगैरह। भाई तो अपने को बहुत ज़्यादा डर लगता है भाई भूतों से, तो इसीलिए कम्बल के अंदर से मैं सोचा चलो वीडियो बनाते हैं, अगर कुछ होगा तो वीडियो बनाना बंद कर देंगे ऐसे ही। तो भाई अभी रात को बज रहा है 12 और अचानक से मेरे पैर में होने लगा है बहुत तेज़ों से दर्द और मैं बिल्कुल अकेला हूँ। मैंने लाइट वाइट सारा बंद कर दिया, आप लोगों को दिखाता हूँ। तो भाई देखो मैंने लाइट वाइट सारा बंद कर दिया है और भाई बाहर से कुछ अजीब तरीक़ा से आवाज़ आ रही थी, पता नहीं कैसी। आप लोगों को दिखाता हूँ मैं, सुनिएगा आप लोग थोड़ा। तो आप लोगों ने सुना होगा भाई कुछ अजीब तरह से आवाज़ आ रही थी, तो मैं उठ गया यार, सो रहा था। अभी रात में 12 बज के कुछ मिनट हो रहा है भाई। तो मैं उठा तो मेरे पैर में यार दर्द होने लगा बहुत ज़्यादा। तो मैं भाई ऐसे कम्बल के अंदर से वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया और आप लोगों को मैंने सुना दिया भाई आवाज़ कैसी आ रही है। तो मैं यार अभी सोऊंगा थोड़ी देर बाद ही यार, क्योंकि अब नींद यार आएगी नहीं अपनी को थोड़ी देर। और भाई उधर आवाज़ भी आ रही है बाहर से, पता नहीं भाई अपने को भूतों से यार बहुत ज़्यादा डर लगता है यार, क्योंकि भाई मैं तो यहाँ रहा नहीं हूँ ज़्यादा दिन में, तो अभी 5 महीने से यहाँ पे रह रहा हूँ यार। तो अपने को पता नहीं है ज़्यादा इस एरिया के बारे में, बट यार भूतों से डर लगता है भाई अकेले। अगर मेरे साथ में यार कोई रहे तो तब तो सही है भाई, तब तो डर नहीं लगेगा, बट यार मैं अकेले यार भूतों का सामना नहीं कर सकता भाई। मेरे को ना डर लगता है यार, मैं बता देता हूँ भाई। मैं जो सच्चाई वो आप लोगों को बता देता हूँ यार, आप लोग फैमिली हो मेरे, तो भूतों से यार डर लगता है। अकेले तो मैं भूतों से यार नहीं निपट सकता भाई। मेरे साथ में यार अगर और बंदे हों तो भाई मैं कोशिश करूँगा निपटने के लिए भूतों से यार, लेकिन अकेले अपने को बहुत ज़्यादा डर लगता है भाई। मैं हनुमान चालीसा पढ़ने लगूँगा भाई, आग जला लूँगा भाई, किसी के पास कॉल कर दूँगा भाई, बट यार मैं अकेले भूतों से यार नहीं सामना कर पाऊँगा। तो मेरी भाई आंखें ऐसे खुल गई अचानक से यार, मैं देखा बाहर से आवाज़ आ रही थी और मेरे पैर में भी दर्द होने लगा बहुत तेज़। तो मैं सोचा चलो वीडियो बनाते हैं, जो मेरे फैमिली लोग हैं उनके बीच में शेयर कर देते हैं। पहले मैं सोचा लाइव आ जाता हूँ, लेकिन फिर मैं सोचा लाइव नहीं भाई, ऐसे ही वीडियो बनाते हैं। हो सकता है वीडियो बनाते वक्त भाई वीडियो मुझे बंद करना पड़ जाए अचानक से भाई, कुछ भी आ सकता है घर में मेरे भाई, क्योंकि मैं अकेले हूँ और मेरे साथ है नहीं कोई, तो इसीलिए मैं लाइव नहीं आया। मैं सोचा ऐसे वीडियो बना लेते हैं भाई, क्योंकि भाई ये गांव नहीं है कि गांव है, ये भाई शहर है, इधर का सिस्टम अलग है भाई, गांव का सिस्टम अलग है। तो ऐसे ही मैं वीडियो बना लिया, सोचा कि अगर मैं लाइव आऊँगा तो दिक्कत हो जाएगी, इसलिए मैं लेट की वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया कम्बल के अंदर से। और मैं दरवाजे में लॉक लगा दी हूँ भाई, कि कोई अंदर आ ना सके। अंदर तो भाई कोई नहीं आएगा वैसे, पर भाई भूतों का कोई पता नहीं होता भाई, भूत तो आ जाते हैं, तो इसलिए बंद कर दिया। देखो भाई हो सकता है हो भी ना भी हो, क्योंकि यहाँ तो मैं रहा नहीं हूँ बचपन से, यहाँ तो मैं अभी आया हूँ। तो यही है भाई, मैंने सोचा चलो वीडियो बना लेते हैं भाई। और पैर में ना भाई रियली में भाई यार बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। अभी रात को 12 बज रहा है, लेकिन पैर में दर्द जो है ना यार वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो रहा है अभी। और घर के सामने से गाड़ी वाड़ी भी आ जा रही है बहुत ज़्यादा, बहुत तेज़ आती जाती है भाई। रात में बाहर निकलो तो बिल्कुल ध्यान से भाई देख के जाओ कहीं भी जाओ। तो आप लोगों को भी आपका भाई बता दे रहा है भाई, अगर आप भी लोग बाहर निकल रहे हो रात में घूमने या कुछ भी, तो भाई गाड़ी का बिल्कुल ध्यान देते जाओ, रास्ते में देखते हुए जाओ ना, क्योंकि भाई एक्सीडेंट ना जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसीलिए आपका भाई बोल रहा है भाई बिल्कुल सेफ्टी के साथ जाओ भाई, बिल्कुल ध्यान देते हुए जाओ भाई।
तो भाई मेरे पैर में दर्द हो रहा था और रात में 12 बज रहा था, इसलिए मैंने कंबल के अंदर से वीडियो ये बना रहा हूँ। नहीं तो भी मैं बाहर निकल के वीडियो बनाता, लेकिन मैं कंबल के अंदर से वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। यही सब प्रॉब्लम है मेरे भाई लोग, इसलिए मैं वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। अगर भाई मुझे जो है मेरे पैर में दर्द ना होता ना, तो अभी वीडियो बनाना मैं थोड़ी देर में करता, बट पैर में मेरे दर्द हो रहा था तो मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया पहले ही। इसीलिए यार